क्या जब आप उबासी लेते हैं, गोलगप्पा खाते हैं या फिर मुंह बड़ा खोलते हैं, उस समय आपके जबड़ों से कोई पॉपिंग साउंड आती है, क्लिकिंग साउंड आती है, टक की? आप उस समय शायद तो मजाक उड़ाते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं ये एरिथ्राइटिस हो सकता है? आइए जानते हैं कैसे। दरअसल दोस्तों, हमारे ऊपर के जो और लोअर जो, ये दोनों कनेक्टेड हैं एक लिगामेंट के थ्रू। उसका नाम है टेम्पोरोमैंडिबुलर लिगामेंट और इस ज्वाइंट का नाम होता है टेम्पोरोमैंडिबुलर ज्वाइंट। अगर ये लिगामेंट इंजर हो जाए और बार बार आपके ज्वाइंट में प्रॉब्लम हो तो दैट मीन्स वहां पर आपकी डायरेक्टली हड्डियां बज रही हैं, और ये दोनों जबड़ों की हड्डियां बजने का मतलब है क्लिकिंग या पॉपिंग साउंड। शुरू में तो ये पेनलेस होता है, अगर आप इसे नजरअंदाज करेंगे तो बाद में इतना शूटिंग पेन होगा कि 6 महीने से लेके 1 साल लग जाएगा इसे ठीक होने में। जबड़ों की क्लिकिंग या पॉपिंग साउंड का मजाक उड़ा करके उसे नजरअंदाज ना करें, तुरंत डेंटिस्ट के पास जाएं और चेक करवाएं। इफ यू फाउंड माय कंटेंट यूजफुल एंड इन्फॉर्मेटिव, फॉलो एंड सब्सक्राइब एंड लाइक द वीडियो।